Good morning to you all. Good morning, sir. Yes, so I am audible clearly. Yes, sir. Okay, so very less students have joined. So is there previous classes going on? No, sir. So why the students are not joining? If no any classes running? Don't know, sir. Okay. So, sir, can you drop a reminder message on the group? Yes, you can. So, the subject I think which I am going to teach you, I think all of you know that. So which subject you are going to study? Digital electronics. The name of the subject is digital electronics and logic design. Okay, so I think firstly I should introduce you that my name is Nilesh Kumar and I belongs to electronics and communication department. And I am going to teach you digital electronics and logic design subject. Okay, so in this paper, you have to go through the basics of digital electronics as well as some so consecutively we will proceed to the complex circuits as the combinational and sequential circuits. So okay, so let me first show you the whiteboard, where we will discuss some basic things, okay? So firstly, I want you all to please switch on your video so that I can see you, that whoever you are. So all of you, please switch on your video also if possible. So it is not possible, isn't it? Am I audible? Yes, sir. Yes, sir. Okay then, so let me share the whiteboard. Are you able to see the whiteboard? Are you able to see the whiteboard? No, sir. System slow up. Abhi aa gaya. Okay. So there may be some network issue. Abhi aa gaya, sir. Okay. So the subject which we are going to study is digital electronics and logic design. Okay, so we have to study this particular thing. Okay, so we have to study digital electronics and logic design. Okay, so before going through this total proper thing, I think first of you all should know that what so jo bhi hum cheeze dekhte hai ya jo bhi सिग्नल्स हम देखते हैं बेसिकली. सो ऑल ऑफ यू बिलोंग्स टू इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट? यस सर.
Isn't it? Yes, all of you belongs to electrical department. So, जब भी आप किसी lab में जाते हो या आप जो भी theoretical चीजें पढ़ रहे हो, everywhere you have to deal with the signals, okay? And naturally, if we say naturally, all the signals, whatever is available around us, is in the form of which? Is it analog or digital? Analog. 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 Okay. So let us draw first a simple graph. Okay. मैं एक सिंपल ग्राफ ड्रॉ कर रहा हूं सिग्नल टी विथ लेट इट बी सो वट एवर जो सिग्नल हम लोग जो भी सिग्नल्स देखते हैं दैट विल बी इन द फॉर्म ऑफ वोल्टेज और करंट लाइक दैट ओके सो एक आर्बिट्ररी सिग्नल मैं लेता हूं ठीक सो लेट देयर इज अ सिग्नल इज दिस ओके दिस टाइप ऑफ सिग्नल इज दिस वेयर द ओके सो हम जो भी देखते हैं मे बी देयर विल बी सम मैक्सिमम एम्पलीट्यूड और मैक्सिमम वैल्यू सो लेट द मैक्सिमम वैल्यू इज वी मैक्स ओके द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ द सिग्नल इज वी मैक्स नाउ व्हाट यू ऑब्जर्व सो मैंने यहां पर एक सिग्नल सिर्फ ड्रॉ कर दिया नाउ व्हाट आर द थिंग्स व्हिच यू कैन टेल अबाउट दिस सिग्नल यस वेरी फर्स्ट पॉइंट प्लीज टेल मी What you can say about this signal? Anybody? Anybody? So which type of signal is this? Firstly, tell me, which type of signal is this? So don't know. So the very first thing, this is an analog signal. Okay, isn't it? So why it is an analog signal? Second, the very first question is why. Second, we can say we can tell it as a continuous signal. ओके सो यहाँ पर जो चीजें हैं उसमें सबसे पहला चीज हम एक ठीक है ये एनालॉग सिग्नल है हम नहीं जानते हैं एनालॉग सिग्नल है या नहीं बट दिस इज अ कंटिन्यूअस सिग्नल ये कंटिन्यूअस सिग्नल है क्योंकि आप देख पा रहे हो कि एक कंटिन्यूअस कुछ एक वैल्यू है आइदर मे बी वो वैल्यू डिक्रीज कर रहा हो या इंक्रीज कर रहा हो ईच एंड एवरी पॉइंट ऑफ टाइम देयर इज अ वैल्यू ऑफ दिस सिग्नल ओके जैसे आप एक कोई भी एक साइनोसॉइडल सिग्नल भी लेते हो तो उस पर्टिकुलर साइनोसॉइडल सिग्नल में सो दिस इज अ कंटिन्यूअस सिग्नल और नॉट द साइनोसॉइडल सिग्नल इज अ कंटिन्यूअस सिग्नल और नॉट सर थोड़ा सा सिग्नल वगैरह डिफाइन कर देते एनालॉग सिग्नल क्या कंटिन्यूअस सिग्नल क्या क्योंकि सर आइडिया नहीं है हम लोग को ओके सो आई थिंक ऑल ऑफ यू हैज बिलोंग्स टू द फोर्थ सेमेस्टर नाउ सो आई थॉट यू शुड नो ऑल दिस थिंग्स दिस बिकॉज़ दिस आर सर वी डिडंट स्टडीड अबाउट दिस वन ना यस सर वी डिडंट स्टडीड अबाउट दिस ओके सो यस वी यू हैव सीन आई थिंक बट यू कांट रिमेंबर आई थिंक ओके सो लेट अस सी दैट सो हियर आई थिंक आप लोगों ने शुरू से ही पढ़ा है कि दिस इज अ साइनोसॉइडल सिग्नल एंड यू नो दैट इफ वी आर ओके इंस्टेड ऑफ दिस साइनोसॉइडल सिग्नल आई एम जस्ट गोइंग थ्रू दिस पर्टिकुलर सिग्नल वट एवर आई हैव ड्रॉन हियर सो इन दिस पिक्चर वॉट यू कैन सी दैट देर आर सर्टेन टाइम ओके लेट मी चेंज द कलर सो यहाँ पर जो टाइम का एक्सेस आप देख रहे हो इस टाइम के एक्सेस पर मान लें ये टाइम टी वन है दिस इज द टाइम टी टू This is the time T3 and this is the time T4
This is the time T5, okay, T6. So what you can see that at every time period, that is at T1, there is a certain value of this signal which you can get from this particular axis or the y axis. Okay, this is the x axis. On x axis we have shown time, and on y axis we have shown the amplitude. Okay, so किसी भी signal के जो parameters होते हैं वो किसी भी signal के parameters क्या क्या होते हैं किसी भी signal के parameters क्या क्या होते हैं amplitude और yes frequency yes frequency very good third time okay fourth wavelength do you know isn't it wavelength hota hai ya nahi hota hai wavelength bhi ek parameter hota hai okay so what is mean by amplitude anybody ye sab aap bachpan se padhte aa rahe ho aap apne school mein bhi padha hai ki kisi bhi signal ka ek amplitude hoga so what is mean by amplitude amplitude is what so this is amplitude kya hai this is the maximum deviation is maximum distance covered from a single point starting point yes maximum deviation from mean jaise ye jo maine sinusoidal signal yahan pe draw kiya hai is sinusoidal signal acha mujhe bataye ki sin theta ये जो मैंने ग्राफ ड्रॉ किया है ये ग्राफ साइन थीटा का है ओके सो व्हाट इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ साइन थीटा वन यस वेरी गुड विकास सो साइन थीटा का जो मैक्सिमम वैल्यू होता है वो वन होता है ओके एंड व्हाट इज द मिनिमम वैल्यू ऑफ साइन थीटा -1 yes because thank you very good so it is -1 so hum kya jante hain ki sin theta ka ya cos theta ka dono ka hi jo maximum value hota hai wo 1 hota hai aur minimum value kitna hota hai -1 hota hai to hum kahe ki sin 0 degree ka value bataiye to kya hoga 0 yes very good what is the value of sin 30 degree 1/2 yes very good sin 45 degree 1/√2 1/√2 sin 60 degree √3/2 very good and sin 90 1 yes so we can see that in the case of sin theta this is the maximum here is the maximum value and this maximum value occurs at theta is equal to what π/2 that is 90 degree or zero kahan par hota hai sin theta ka value zero kahan par hota hai yahan par so at 0 degree sin 180 ka value kitna hota hai sin 180 ka value kitna hota hai zero hota hai again yes sin 180 ka value bhi zero hota hai to yahan par aap jo value dekh rahe ho ये है साइन 80 का वैल्यू दैट इज पाई सो बिटवीन दिस जीरो एंड पाई यू कैन ऑब्जर्व दैट देयर आर सो मेनी वैल्यू सो जीरो के बाद कहीं 30 आएगा देन कहीं 45 आएगा देन 90 आएगा मेनी π/2 उसके बाद 60 आएगा सॉरी 90 है इसी के बीच में 30 है 45 है 60 है ओके सो हम क्या देख रहे हैं From 0 to π/2 हमने यहाँ पर देखा 0 से लेकर π/2 के लिए हमारे पास टोटल 1, 2, 3, 4, 5 वैल्यूज हैं 0 to π/2 के लिए ठीक तो
इस तरीके से हम देख रहे हैं कि एक साइनोसॉइडल सिग्नल जो हमने ड्रॉ किया है उसके बहुत सारे वैल्यूज हैं बिटवीन दिस जीरो एंड पाई। हम ये वैल्यूज कुछ याद रखते हैं, जैसे साइन 0, 30, 45, 60 का वैल्यूज हम याद रखते हैं, लेकिन अब मैं कहूँ कि साइन 10 डिग्री का वैल्यू बताइए, तो साइन 10 डिग्री का जो वैल्यू है वो लाई करेगा साइन 0 और साइन 30 के बीच में, isn't it? So, yes, sir. इसका मतलब क्या है कि साइन 0 का भी एक वैल्यू है, इसी तरह से साइन 1 डिग्री का भी होगा, साइन 2 डिग्री का भी होगा, साइन 3 डिग्री का भी होगा, साइन 5.5 डिग्री का होगा, साइन 15.5 डिग्री का भी एक वैल्यू होगा। तो फॉर ईच एंड एवरी वैल्यू ऑफ थीटा देयर विल बी अ डिफिनेट वैल्यू ऑफ साइन थीटा। सो ऑन द एक्स एक्सिस वी हैव शोन थीटा एंड ऑन द वाई एक्सिस वी हैव शोन साइन थीटा, मींस द एम्पलीट्यूड द मैक्सिमम वैल्यू। ओके, सो हियर व्हाट वी कैन कंक्लूड दैट इन अ कंटिन्यूअस सिग्नल, सो दिस साइन थीटा इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ कंटिन्यूअस सिग्नल where at each value of theta we are getting the some particular value of sin theta. Okay, to agar main kahun ki 0 se lekar pi ke beech mein theta ka kitna sara values hoga, 0 se lekar pi ke beech mein theta ka kitna sara values hoga, unlimited hona chahiye, unlimited, very good, इट शुड बी इनफाइनाइट, क्योंकि हम जब एक लाइन ड्रॉ करते हैं अगर हम पूछें कि इस लाइन सेगमेंट में कितने सारे पॉइंट्स हैं, ए और बी के बीच में कितने सारे पॉइंट्स हैं, सो दैट शुड बी इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स, इजंट इट? सो इन केस ऑफ कंटिन्यूअस सिग्नल देयर आर इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स बिटवीन द टू लेवल्स और बिटवीन द टू वैल्यूज। Okay, so here what I have drawn, we are discussing about the amplitude. So amplitude is the maximum deviation from the mean. So in this case, we can see that this is the mean value or average value. Or yahan par jo maximum deviation ho raha hai, that is here, it is the amplitude. So at each and every point, we can find out the amplitude, but the maximum amplitude is this one, either it is positive direction or in negative direction. Now what is frequency? What is frequency? Yes, anybody? Number of oscillations per second. Yes, number of oscillations per second. Or number of oscillations per unit टाइम। तो अगर हम ऐसा यूनिट की बात कर रहे हैं तो वो ऐसा यूनिट में सेकंड होगा। ओके, सो नंबर ऑफ ऑसिलेशंस पर यूनिट टाइम और नंबर ऑफ साइकल्स कंप्लीटेड पर यूनिट टाइम। ओके, नाउ द थर्ड टर्म इज द टाइम। ऑल ऑफ यू नो दैट व्हाट टाइम इज, एवरीथिंग वी डिफाइन विद रिस्पेक्ट टू टाइम। ओके, नेक्स्ट इज द वेवलेंथ। व्हाट इज मीन्ड बाय वेवलेंथ? Yes, distance covered by wave. What is wavelength? So main yahan par okay, let me draw one more diagram. Here okay, so here it is the amplitude, and now what is this? Wavelength. So what is mean by wavelength? Distance between two crests. Yes, the distance between two crests, or the distance between or two troughs. Two troughs. Hai na?
So wavelength is, wavelength is the distance between two troughs or two crests. Okay. Now, अब what is frequency? आपने frequency क्या कहा? Number of oscillations per unit time or number of oscillations per second. So if I will ask you regarding this picture, the what is the frequency in this case? So it can be represented with f, it can be represented with nu, nu, okay? So for this particular figure, what is the frequency? Yes, anybody? Sir, it's split by wavelength. Yes? Split by wavelength. Just wait for a minute. I should stop my video so that it will be more clearer. Okay. Now, yes, what I have asked you that what is the frequency of this signal? And you are asking that? You are telling that? It depends upon the wavelength. Isn't it? Yes, sir. Okay. So, मैंने जो यहाँ picture draw किया है और यहाँ पर मैंने one लिखा हुआ है. आप ये नहीं देख रहे हो आई थिंक. और ये जो एक्सिस है टी, एक्स एक्सिस पर मैंने टी लिखा हुआ है विच इज इन सेकेंड. सो व्हाट इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ दिस सिग्नल? आपने क्या कहा फ्रीक्वेंसी का डेफिनेशन? फ्रीक्वेंसी का डेफिनेशन आपने क्या कहा? वन बाय टाइम पीरियड, नंबर ऑफ ऑसिलेशंस पर यूनिट टाइम. सो अच्छा, और यूनिट टाइम. यस, और किसी ने कहा फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू वन बाय टाइम? ये कहा किसी ने, है ना? तो ये वन कब लिखते हैं? जब एक ऑसिलेशन होता है तब. ओके, सो बट हियर इन दिस केस, इन दिस केस यहां पर मैंने एक लिखा है और ये एक कहां लिखा है? मैंने एक्स एक्सिस पर लिखा है, तो यानी कि ये एक सेकेंड को रिप्रेजेंट कर रहा है. अब मुझे बताएं कि ये जो सिग्नल है ये एक सेकेंड में कितने ऑसिलेशन कंप्लीट कर रहा है? एक ऑसिलेशन कब कहेंगे? जब एक क्रेस्ट और एक ट्रफ और एक ट्रफ बनेगा तब हम कहेंगे कि एक ऑसिलेशन कंप्लीट हुआ. ओके, एंड इन दिस केस द नंबर ऑफ ऑसिलेशंस इज, तो पहला जो ऑसिलेशन था वो यहां पर कंप्लीट हो गया. नेक्स्ट ऑसिलेशन यहां से फिर से शुरू हुआ, वो यहां तक गया. सो कितने ऑसिलेशन कंप्लीट हुए? टू. दो ऑसिलेशन कंप्लीट हुए. ओके, सो आपने कहा कि फ्रीक्वेंसी इज नंबर ऑफ ऑसिलेशन पर सेकेंड. ओके, सो हियर इन दिस पिक्चर वी कैन क्लियरली सी दैट देयर आर नंबर ऑफ ऑसिलेशन आर टू. सो हियर इट इज टू ऑसिलेशन पर सेकेंड. और इसे ही हम क्या कहते हैं, फ्रीक्वेंसी का ऐसा यूनिट क्या होता है? इसे ही हम कहते हैं क्या? हर्ट्ज. हर्ट्ज. ओके, सो वन बाय टी इज नथिंग इज हर्ट्ज. सो दिस इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ द सिग्नल इज हर्ट्ज. नाउ इफ आई वांट टू नो द वेवलेंथ, देन व्हाट शुड बी द वेवलेंथ? व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन फ्रीक्वेंसी एंड वेवलेंथ? फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू वी बाय लैम्डा. Okay, so frequency is equal to V by lambda. So what is this V? Speed of V is the velocity. Speed of what? Wave. Wave. Okay. So यहां पर हम देखें तो V is equal to what? F lambda. तो हम यहां पर इस रिलेशन से क्या समझ सकते हैं कि अगर f इंक्रीज करेगा तो लैम्डा डिक्रीज करेगा, और अगर f डिक्रीज करेगा तो लैम्डा इंक्रीज करेगा, बिकॉज v इज द प्रोडक्ट ऑफ f एंड लैम्डा. ओके, सो मोस्ट ऑफ द केसेस वी टेक दिस v एज द स्पीड ऑफ लाइट.
And in that case, it is represented with C. So C is equal to F lambda. Okay. So what is C? What is the value of C? Anybody knows? 3.8 into 10 ki power. 10 to the power kya? 8. Very good. Very good, Madan. So C, the value of C, we already know. This is 3 into 10 to the power 8. What is the unit? So meter per second. Yes. Meter per second. Yes, very good. Very good. Meter per second. So you know all these things, but just you need to brush up all these things. So the value of C is this much. So what I want to understood is that is there are so many parameters a signal has, you know, the amplitude, frequency, wavelength, time, phase, all of you. So आप लोग पढ़ोगे अभी बहुत सारी चीजें जहां पर कि आपको फेजर डायग्राम भी बनाना होगा सिग्नल्स का. आप लोग पढ़ोगे जब मोटर वगैरह पढ़ोगे, इन दैट केस आपको फेजर डायग्राम भी बनाना पड़ेगा. सो अभी मे बी वोल्टेज और करंट के बीच में कुछ फेज चेंजेस होते हैं, या दो सिग्नल्स हम ले रहे हैं उन दोनों सिग्नल्स के बीच में देयर विल बी सम फेज चेंज. सो हम वहां नहीं जाएंगे अभी, बिकॉज आई एम नॉट इंटरेस्टेड, वी आर नॉट इंटरेस्टेड फॉर दैट. आई जस्ट वॉन्ट टू make you understand that for any signal or for any continuous signal, there will be a number of values between two instant of time. Okay, so here these are the particular time at which the amplitudes are different, as you can see from the picture. आप देख रहे हो T1 पे कुछ एक amplitude है, T2 पर कुछ एक amplitude है जो कि हमें यहाँ से मिलेगा, T3 पर कुछ एक एम्पलीट्यूड है जो कि हमें यहाँ से मिलेगा, T4 पर एक कुछ एम्पलीट्यूड है, इन द सेम वे T5 पर कुछ एक एम्पलीट्यूड है, ओके, एट द टाइम T6 अगेन देयर विल बी सम एम्पलीट्यूड. सो इस तरीके से हम क्या देख रहे हैं कि किसी भी कंटिन्यूअस सिग्नल में, एंड दिस इज द कंटिन्यूअस टाइम सिग्नल, क्योंकि किसी भी एक पर्टिकुलर टाइम यहाँ लें, इसी के बगल में यहाँ एक और वैल्यू लें तो कुछ एक अलग वैल्यू होगा, इसके बगल में कुछ और एक वैल्यू लें तो कुछ और एक अलग वैल्यू होगा. सो दिस इज अ कंटिन्यूअस टाइम सिग्नल. ओके, टाइम के साथ ये कंटिन्यूअस है. नेक्स्ट इज द डिस्क्रीट टाइम सिग्नल. तो हम एक सेकेंड केस क्या होगा कि ये जो टोटल एम्पलीट्यूड, मान लें कि मैक्सिमम एम्पलीट्यूड, ये वी मैक्स जो मैंने यहाँ वाई एक्सिस में लिखा है, हियर इज द मैक्सिमम एम्पलीट्यूड. आप यहाँ पर सिग्नल पर देख पा रहे हो, दिस इज द मैक्सिमम एम्पलीट्यूड फॉर दिस पर्टिकुलर सिग्नल. ओके, Vmax here. तो अब हम क्या करें कि ये जो पूरा Vmax है, इसे हम कुछ कुछ लेवल्स में डिवाइड कर दें. ठीक है, मैंने यहां डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स डिफाइन कर दिया. ओके, नाउ दिस टोटल एम्पलीट्यूड Vmax इज डिवाइडेड इंटू डिफरेंट स्लॉट्स, डिफरेंट लेवल्स. तो अब जो भी वैल्यू मान लें जीरो से लेकर, मान लें ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, तो कोई भी वैल्यू अगर तीन से ज्यादा हुआ, साढ़े तीन से ज्यादा हुआ, यानी 3.5 से अगर ज्यादा हुआ तो उसको वो फोर कंसिडर करेगा, और अगर 3.5 से कम हुआ तो उसको वो थ्री कंसिडर करेगा. आर यू गेटिंग दैट? अगर कोई एक ग्राफ में वैल्यू, अगर मान लें यहाँ का हमें एक एम्पलीट्यूड बताना हो फॉर दिस पर्टिकुलर पॉइंट, तो यहाँ का एम्पलीट्यूड कितना आएगा, 2 point something आएगा, जो कि 2.5 से ज्यादा होगा, तो उसे हम कंसिडर करेंगे 3. ओके, नेक्स्ट वी विल हैव अनदर वैल्यू बिटवीन 1 and 2. सो अगर 2 के नजदीक होगा तो 2 कंसिडर करेंगे, 3 के नजदीक होगा तो 3 कंसिडर करेंगे. ठीक है ना, इंस्टीड ऑफ टेकिंग दैट पर्टिकुलर वैल्यू, हम इस पर्टिकुलर वैल्यू को नहीं लेकर हम उसके नजदीक का जो डिस्क्रीट वैल्यू है वो लेंगे. ठीक है, सो दिस इज द डिस्क्रीट वैल्यूज. ओके, इसी डिस्क्रीट वैल्यू को हम धीरे धीरे डिजिटल में कन्वर्ट करते हैं, और तब हम कहते हैं डिजिटल सिग्नल. सो वाई दिस इज वाई दैट इज नोन एज डिजिटल सिग्नल, क्योंकि अगर हम डिजिटल सिग्नल की बात करें तो देयर विल बी सम डिस्क्रीट वैल्यूज ओनली. ओके, डिजिटल सिग्नल की बात करें तो देयर विल बी सम डिस्क्रीट वैल्यूज ओनली. ओके, सो
हम एक पर्टिकुलर एक एग्जांपल आप लोग मुझे बताओ कि आपके आसपास ऐसा कौन सा डिवाइस है जो कि एनालॉग सिग्नल्स प्रोड्यूस कर रहा है। एनालॉग डिवाइस के बारे में बताओ, आपके आसपास कोई एनालॉग डिवाइस है? यस विकास सर, एनालॉग डिवाइस जैसे स्पीडोमीटर हो गया सर, वॉच हो गया सर। ओके, कौन सा वॉच? रिस्ट वॉच या वॉल क्लॉक सर, तो एनालॉग ही सर सारा दिखता है। स्पीडोमीटर में भी आप जिसमें कांटा लगा होता है, जिस घड़ी में कांटा लगा होता है। जी सर। ओके और क्या बता रहे हो? आपके आसपास आपके आप कहाँ बैठे हो अभी? अपने घर में बैठे हो विकास? जी सर। यस सर। तो आपके आसपास आपको एनालॉग डिवाइस कौन सा दिख रहा है? क्या क्या डिवाइस दिख रहा है आप ये बताओ मुझे। आपके आसपास कौन कौन सा डिवाइसेस दिख रहा है? कोई इलेक्ट्रिकल हो, डिजिटल हो, मैं ये नहीं पूछा। आपके आसपास क्या क्या डिवाइसेस दिख रहे हैं? घर में सर क्या सर, एसी है, फ्रिज है, और सर टीवी वगैरह, टीवी है, फैन है, यस सर, ट्यूबलाइट है, एलईडी बल्ब है, स्विचेज है, ये सारी चीजें हैं ना आपके आसपास? सो जी सर, ये जो आप मैक्सिमम चीजें देख रहे हो, जो ट्यूबलाइट है या फैन, आप जो आपके घर में जो फैन है वो उसमें रेगुलेटर कैसा लगा हुआ है? रेगुलेटर तो छोटा वाला लगा हुआ है, वो एक सर्कल वाला लगा हुआ जो कि स्मूथली घूमता है, खट खट आवाज नहीं करता है। यस है ना। तो वो yes, ये जो आपके पास ये जो रेगुलेटर लगा है, दिस इज अ सेमी कंडक्टर रेगुलेटर। सेमीकंडक्टर रेगुलेटर ओके। लेकिन पहले जो हम रेगुलेटर देखते थे वो उसमें 0 से 5 तक नंबर्स लिखा होता था और खट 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 करके आवाज करता था वो, है ना? यस सर। तो दैट इज द मैनुअल रेगुलेटर विच इज बेसिकली विच इज टोटली एन एनालॉग डिवाइस। जो हमारा फैन है जिसमें कॉइल्स होता है, फैन में कॉइल होता है, आप सभी जानते हो। यस यस। So that is the analog device, because वहां पे कहीं कोई semiconductor device उसके अंदर नहीं लगा है, कोई भी semiconductor material नहीं लगा है, ठीक है? So all of these things are analog devices. Fan आप देख रहे हो या ट्यूबलाइट जो है, जो ट्यूबलाइट आपके यहाँ होगा वो ट्यूबलाइट एक analog device है, okay? इसके बाद आप बहुत सारी चीज़ों में, जैसे अभी जो स्पीडोमीटर देखते हो, अभी स्पीडोमीटर में एक तो आप देखते हो कि डिजिटल के फॉर्म में आता है, मतलब डिजिट्स के फॉर्म में नंबर्स लिखा होता है, और एक होता है क्या जिसमें कांटा लगा होता है। ओके सो जो निडल वाला स्पीडोमीटर है दैट इज द एनालॉग डिवाइस। आपके घर में मीटर आपने देखा होगा, मीटर, क्रीपिंग मीटर देखा है आपने? नो सर, अब तो बंद हो गया ना। हाँ, अब बंद हो गया, अब बंद हो गया। तो उसमें पहले क्या था कि अंदर एक चक्री होती थी जो कि घूमती रहती थी, और उसमें मीटर लगा होता था जो कि एनालॉग मीटर होता था। अब तो डिजिटल मीटर आ गया, अब डिजिटल आ गए मीटर सारे। सो वो सारे जो डिवाइसेज हैं, ऑल ऑफ दोज डिवाइसेज आर एनालॉग इन नेचर, ठीक है? सो अब जो धीरे धीरे हो रहा है, सारे डिवाइसेज क्या हो रहे हैं, डिजिटल के फॉर्म में कन्वर्ट हो रहे हैं। ओके सो या फिर आपके आसपास जो डिजिटल डिवाइसेस हैं उनका मुझे कुछ नाम बता सकते हो? डिजिटल डिवाइसेस आपके आसपास? सर स्मार्टफोन। यस। और सर स्मार्ट वॉच है और हो सकता है। यस, क्या स्मार्ट वॉच भी बोल रहे हो? ठीक है, होगा। कैलकुलेटर सर।
यस कैलकुलेटर डिजिटल कैलकुलेटर सर रेडियो भी तो हो सकता है क्या रेडियो रेडियो yes, रेडियो कभी ओपन करके देखे हो रेडियो खुला हुआ कभी देखे हो सर देखे तो रेडियो जो खुला हुआ देखे हो उसमें क्या देखे हो या रेडियो कैसे ऑपरेट करते हो या पहले जो रेडियो तुम्हारे उसमें एक नॉब रहता है इंडक्टर कैपेसिटर रहता है अंदर में यस यस सो रेडियो इज बेसिकली एन एनालॉग डिवाइस अब वो धीरे धीरे डिजिटल हो रहा है बट इज बेसिकली एन एनालॉग डिवाइस और किसी अभी जैसे जो न्यू टीवी आ रहे हैं सारे टेलीविजन जो आ रहे हैं देर आर डिजिटल टीवीज क्योंकि पहले जो टीवी होता था उसमें क्या होता था सीआरटी व्हाट इज सीआरटी पहले जो टीवी होता था उस टीवी में देखते होंगे पीछे बहुत बड़ा पोर्शन उसमें होता था कैथोड रे ट्यूब यस सर होता क्या बोल रहे हो कैथोड रे ट्यूब सीआरटी यस सर ओके सो पहले सीआरटी एक बड़ा सा टीवी होता था या पहले जो ये होता था इसका बहुत साइज बड़ा होता था अभी क्या है अभी वो एक टीवी जो होता है काफी स्लिम होता है क्यों क्योंकि इंस्टीड ऑफ द सीआरटी देयर इज ओनली अ बोर्ड इनसाइड द टीवी ठीक है उस बोर्ड में ही सभी कुछ होता है और देयर इज नो नीड ऑफ सीआरटी नाउ सो ऑल ऑफ यू विल रीजॉइन अगेन नाउ वी विल गो थ्रू द सिलेबस ओके सो प्लीज रीजॉइन अगेन